आराम से कहीं पंच ना हो जाए, आराम से खोलेंगे। ठीक है दोस्तों। और अब बारी आती है पाइप के कनेक्शन की। ये देखिए, इसमें दो पाइप होते हैं, एक मोटा होता है एक पतला होता है। तो मोटा मोटे में, पतला पतले में, वो तो जाहिर सी बात है आप लगा ही देंगे। दोस्तों अब बारी आती है दूसरा वाला पाइप लगाने की, जो कि पतला वाला पाइप होता है। और हाँ दोस्तों, एक चीज़ मैं आपको बता दूं, आप कोई भी एसी लेंगे तो उसके साथ आपको ये 10 फुट का पाइप फ्री मिलेगा, मतलब साथ में ही मिलेगा। दोस्तों कनेक्शन इसके भी बहुत इजी है।